Class should we start? Hello. Yes, sir. Okay. So today we will study restraining of animal. क्या ये इस तरह का क्लास हुआ इस टॉपिक पे? Hello. No, sir. ठीक है. You people are in a third professional year. So this is a preliminary part of the clinical study. So during in this study we will also
study restraining of animal. It is very, very important. Whenever you are attending any animal, first of all, there should be the information about the, there should be a knowledge regarding how to restrain the animals. It is very important. Whenever you are not knowing, you may be injured by the animals. So we are mostly handling the pets animal in clinics, pets animal, dog and cat, we are handling. So it is very, very important. Restraining, हम बहुत तरीके से करते हैं, केमिकल रिस्ट्रेनिंग करते हैं, इंजेक्शन से देते हैं, डार्ट इंजेक्शन है ना, वाइल्ड एनिमल में डॉट से इंजेक्शन देते हैं, डार्ट इज अ टाइप ऑफ गन विच केमिकल हैज बीन लॉस्ट और एंड यूज्ड बाय फायरिंग दिस डॉट. सो इन क्लिनिक्स वी आर हैंडलिंग द पेट एनिमल्स, सो बाय इंजेक्टिंग और बाय द फिजिकल मीन्स or by applying the rope or different adding item we can use. So first of all, you see this method of restraining, how this rope is been tied, and when you will pull here, an assistant will pull here, the animal certainly goes down. And कभी कभी क्या होता है कि बहुत सारा एनिमल बहुत फचर होता है, हम अगर टेल उसका पकड़ लेते हैं, टेल को इस फॉर्म में अगर रखते हैं, तो एनिमल ये कंट्रोल में आ जाता है. तो ये लार्ज एनिमल के केस में हम इसको यूज करते हैं. और भी मेथडोलॉजी है, जैसे लेग स्ट्रेनिंग है, एक लेग में इसको बांधे, इसके बाद इसको एक असिस्टेंट पकड़ा रहेगा, आप यहाँ पे सुई दे सकते हैं, एनिमल आपको कोई प्रॉब्लम नहीं करेगा. ए रोप इज यूज्ड टू फॉर्म ए लूप अराउंड द पेस्टर्न, पेस्टर्न ज्वाइंट पर देना है, ठीक है, लूप बना करके, और उसके बाद इसको सीधे स्ट्रेच करना है. इससे क्या होगा, एनिमल विल बी अंडर योर कंट्रोल एंड यू कैन handle the animal in the way you want. So this is also another type of restraining of animal. You put the loop here on the neck and next loop here and pull here. So this is the also part of restraining. You see here a loop has been formed also here, a flank rope, use flank rope in the kind of cattle chute. Chute is a carrot type of a iron made carrots. So this can be used by method, you can pull this hind legs above the pouncer joint, hock joints. Hock joints, ठीक है, इसको ऊपर जो है इसको खींच रहे हैं और इस तरह से आप हैंडल कर सकते हैं, एक तरीका है. उसके बाद यहाँ पे इस तरह से भी आप कर सकते हैं, एक ये है रस्सी, देखिए ये हाथ में है, राइट हैंड में, लेफ्ट हैंड से अपना इसको इस तरह से बना करके जो है कंट्रोल किया जा रहा है. हैंडलिंग के बहुत तरीके एनिमल को, ये पहले जरूरी है. हम मान ले हॉर्स का इलाज कर रहे हैं, हॉर्स को कैसे कहें, क्योंकि हॉर्स प्राय इंजोर करता है, तो हॉर्स भी इंपॉर्टेंट है. ये काफ है, हाउ टू होल्ड द काफ, हाउ टू रेस्ट्रेन द काफ, यू सी हियर हाउ दिस मैन इज हैंडलिंग by putting this hand, this, and you should never put, because this is a small animal. So if you are sitting on this animal, it may injure or it may be a problem, it may be in problem. So you should not sit over the animal, because this is a calf. And so you use this leg tie, you see how this tie is made. And here it is more important part is that you see your trachea is not been disturbed, trachea is free. Whenever you are restraining animal, should always, especially the calf, you should be careful not to be damaged to any tracheal part. You see here, trachea is free from the ropes. So it is very important. You see here, this is the, already this is the carrot or chute in which the cattle has been introduced and leg has been there, and you, and this has been put a pressure, and by which animal will be under control. The cow has been placed in a chute with head catch. A rope halter has also been placed on allow further control. इसके बाद आप जब इसमें कर देते हैं तो इंजेक्शन भी दे सकते हैं. अगर आप उसको जालाजिन का इंजेक्शन देंगे, उससे भी रिस्ट्रेन हो जाएगा. अगर आई भी जालाजिन का इंजेक्शन देते हैं, उससे भी एनिमल रिस्ट्रेन हो जाता है, ठीक है. उसी प्रकार से अब देखिए ये नोज लीड्स हैं, ये हाथ से भी पकड़ के, ये जो नोज है इसमें फिंगर जो है, थंब और इंडेक्स फिंगर
डाल करके उसको उठा दिया, और एडमिट नोज होल्डर आता है उसको आप इसमें डाल करके इससे भी कंट्रोल कर सकते हैं, नोज लीड कहते हैं या नोज होल्डर कहते हैं। तो ये सब इम्पॉर्टेंट है। इस तरह से एनिमल हम लोग कई मरतबे जो है बहुत ही डेंजरस और हैवी एग्रेसिव एनिमल को इंकाउंटर करते हैं, कई मरतबे सुई देने की जरूरत पड़ती है बुल को। बुल यू नो इट इज वेरी एग्रेसिव, सो व्हाइल हैंडलिंग एनिमल यू शुड यू मस्ट बी अ नॉलेज ऑफ ए रिस्ट्रेनिंग एनिमल। विदाउट रिस्ट्रेनिंग, विदाउट कंट्रोलिंग एनिमल, यू कैन नॉट इवन गिव अ फर्स्ट एड और द ट्रीटमेंट और द वुंड ड्रेसिंग इंजेक्शंस, सो ऑल यू विल फेल डिफर। सो यू शुड या यू सी डॉग, डॉग में इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले क्या है नोट बनाए, इस तरह से नोट ले जाकर क्या इसके गर्दन के ऊपर जो ले जाकर के बांध देना है इस तरह से। लूप, एक लूप बन गया यहाँ पे, ये लूप बनाना बहुत जरूरी है। विदाउट लूप यू कैनॉट कंट्रोल द डॉग, सो दिस इज द वे बाई विच यू कैन कंट्रोल द डॉग। डॉग मोस्ट कॉमनली यूज हियर, कमिंग केसेस आर मोर ऑफ डॉग। So without, if the animal is owner is not having any muzzle, animal is different size animal. Different animal is having different type size of the muzzles. Ready-made muzzles is also available. It's costlier. But whenever you see the very the economical part, if you are putting a 6-inch width of a bandage used by band. Use bandage for restraining the dog, make a loop over the neck and tie over the neck, and the animal will be under the control. So here you also see whenever your animal is going to be injected, so if you are very much friendlier with your pet animals, so if you are there, then you can handle by this. You see here, this thing has been a pinch over by the wrist and the hand is placed over the breast and it is controlled, and you can give the animal give a proper facility for doctor to see the examiner, see the all this status of animal by ear, eye, doctor can see. This is the owner and they are handling, they are controlling this animal. Isi prakar se Elizabeth collar, you see Elizabeth collar, here is the collar and it is a tie over here, band bhi hota hai, rassi se bandh dete hain. Isse iska use tab karte hain jab hum kahin par bandage ya bandage bandhe hain ya matlab kahin operation hua hai, stitch hai, so that stitch will be protected till or 2 or 3 days whenever you put this Elizabeth collar. It is very commonly used in our clinics, it is in a medical shop, it is readily available. You can use this Elizabeth collar for controlling or restraining of the pet. ये क्या है, आप मान लिया जाए डॉग है, डॉग भाग रहा है रेंडमली, आपके भी कंट्रोल में नहीं है, तो डॉग कैचर्स है, ये डॉग कैचर्स है, डॉग ग्रेस्पर्स मेटेलिक है, ये रस्सी बांधा हुआ है इसमें, इसके अंदर से जो है रस्सी गया है, whenever you pull the rope, the size will be reduced and the neck of the animal will be inside this loop, animal will be controlled. So dog grasper or you can say dog catchers. So this is another type of restraining of the animals. Many times dog is very much furious and they even if a doctor or researcher if you willing to do work on the dog, so it need a dog catcher so that it can control or restrain that animal going research or sample. मान ले blood collect करना है dogs, it's very difficult, they will roam, you cannot control, and so for that you have to catch dog and then restrain in cage. You can keep this animal in cage and you can give injection or research you can. So this is the dog catchers. You see here the mares or the horse. Horse is controlled by these methods. You see, this is a halters. This put over the elbow, na? This put over the elbow or the region tendons ke upar banaya hua hai. You can put this. You see, locked. This is fixed here. So animal will not move the back. He will not kick. The horse will not or stallion will not kick.
So whenever this method is very much commonly used in clinics everywhere, doctor know. Whenever you are dog is stallion or the horse is very much injurious to the owner or of the other human public. So whenever you are going to inject injections or you are going to examine in a carrot, if you are putting this stallion or horse in a carrot, it will kick you unless person lift the one legs. If you are want to per rectal examination, assistant should pull the, should lift the one leg of either front leg, either of the leg of front limbs. And if you are examining, it is very much important. This leg lift, you can see this. If this leg has been lifted up, as a doctor can stand, see the eye. Eye examination or muzzle examination or nose lid, all can be done. So this method is also used. Actually, this BCP course is very short course. It is a very limited study has been put in the syllabus. The standing also one part. So there are very much in a BCP2. This is the 0 plus 6 our credit, but this is 0 plus 1. One class in a week, so it's sufficient small part. So this is all about the wrist training. If you people have any query regarding the wrist training, you can ask. This is about the wrist training. Chemical wrist training भी करते हैं, जालाजिन का injection, wild animal के लिए तो बता दिया, darts होता है. So the all the methods are used for controlling, है ना. क्या कोई क्वेरी क्वेश्चन है तो पूछ सकते हैं. हेलो हेलो यस सर. हेलो यस सर. कोई क्वेरी क्वेश्चन इस तरह से है तो पूछ सकते हैं. बोलिए. और कहां तक क्या क्या टॉपिक हुआ है? रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन हुआ है. अभी सिलेबस में आपके पास जो है क्या क्या चीजें सिलेबस अभी हम सिखाते हैं. ठीक है. ये है सिलेबस आपका. ओरिएंटेशन, अंडरस्टैंडिंग, वर्किंग, ये सब तो क्लास हो गया होगा. वेटरनरी क्लिनिक्स इंक्लूडिंग हॉस्पिटल सेटअप, एडमिनिस्ट्रेशन, वर्कफोर्स मैनेजमेंट, डॉक्टर क्लाइंट इंटरेक्शन, ओरिएंटेशन टू लोकल लैंग्वेज, है ना, डायलेक्टर, लोकल टर्मिनोलॉजी ऑफ द डिजीज, है ना, रजिस्ट्रेशन, क्लिनिंग ऑफ रजिस्ट्रेशन, हिस्ट्री टेकिंग, ऑल दिस हैव आई थिंक इट हैज बीन कंप्लीटेड, है ना. ये सब हो गया क्लास का. हेलो. यस सर, एक दो क्लासेस में थी. एक ही दो क्लास हुआ है? यस सर, अभी तक एक दो क्लास ही हुआ इस सेमेस्टर में. सर ऑफलाइन में एक दो हुई थी, ऑनलाइन में एक दो हुआ, चार क्लासेस में. तो इसमें से जैसे मान लिया जाए एग्जाम सच है, रिकॉर्डिंग ऑफ टेंपरेचर कैसे करना है, रेस्पिरेशन का कैसे देखना है, पल्स का, मोटिलिटी, डाइजेस्टिव सिस्टम, ये सब का प्रीलिमिनरी स्टडी तो आप शुरू में किए ही होंगे फर्स्ट सेमेस्टर में एलपीएम वगैरह में, है ना. रिस्ट्रेनिंग वगैरह है इसमें, जैसे मान लीजिए रिस्ट्रेनिंग ऑफ एनिमल्स है, रिकॉर्डिंग ऑफ टेम्परेचर स्टेथोस्कोप से करते हैं, थर्मामीटर से करते हैं, स्टेथो से क्या करते हैं, स्केल्टेशन, स्टेथोस्कोप से क्या करते हैं, स्केल्टेशन करते हैं, राइट. स्केल्टेशन वर्ड से क्या समझते हैं, है ना. तो स्केल्टेशन कर सकते हैं, हार्ट बीट हम उसका देखते हैं, है ना, हार्ट रेट उसका देखते हैं, फिर फर्स्ट एड प्रैक्टिस है,
फर्स्ट एड कैसे कैसे प्रैक्टिस ऑफ कलेक्शन लेबलिंग पैकेजिंग स्टोरेज लेबोरेटरी सैंपल। मान लिया जाए गायनी में लेबोरेटरी सैंपल लेना है, मान लिया ब्रुसेलोसिस है, कैसे उसका कलेक्ट करना है, कैसे पैकिंग करना है सैंपल को एग्जामिनेशन के लिए, वो प्रक्रिया है। मान लिया डिफरेंट डिजीज है प्रोटोजोअल, कोई मान लिया जाए इस तरह से कोई यूट्राइन सैंपल लेना है, यूट्रस से लेना है, तो कैसे लेंगे, यूट्राइन कैथेटर से लेंगे, यूट्राइन मसल जो है लेने वाला मशीन होता है, इक्विपमेंट से लेते हैं, इसके बाद पैकिंग करते हैं, कितना स्लाइन में डालना है नहीं डालना है, ये इसमें स्टडी होता है। स्टरलाइजेशन पैक, सर्जिकल पैक का स्टरलाइजेशन कैसे करते हैं, ग्रैब्स, ऑपरेशन थिएटर्स, ये वेरी स्मॉल पार्ट है ना। सो टुडे वी हैव स्टडीड दिस मेथड ऑफ रिस्टेनिंग ऑफ एनिमल वॉल। तो अगर कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हैं, वैसे ये ज्यादा कुछ इस कोर्स में है नहीं। और कोई पुराना कोई डिस्कशन है तो आप कर सकते हैं, कोई समझने में प्रॉब्लम आया हो, किसी प्रकार का कोई क्वेरी हो तो इसमें आप कर सकते हैं। वैसे तो ये सब जो रिस्ट्रेनिंग ऑफ एनिमल है, एक डॉग ओनर है और मान लिया जाए कैटल ओनर है, और दे आर यूजिंग दिस, बट इट इज बीन पुट इन द कोर्स, सो हैव ए क्लास। और एक साइट है उसको हम आप लोग को बता सकते हैं, इसको भी आप जो है स्टडी ये साइट है, इस साइट पे आप डिफरेंट वीडियो देख सकते हैं एनिमल रिलेटेड, वो सारा है डाला हुआ, इंफॉर्मेशन यू कैन गेट इट बाय दिस, है ना। डिफरेंट वीडियोस आर देयर, अदर साइट इज आल्सो, है ना, आई कैन गिव यू। सर वो हॉर्स किक नहीं मारेगा सर, वो टेल पकड़ के है जो सब पीछे, क्या बोल रहे हो, मतलब टेल जो पकड़ता है पीछे खड़ा होके वो किक नहीं मारेगा? वो तो आप एक लेग अगर उठा लेंगे उसका, एक भी लेग अगर उठा लिया आगे वाला, जैसे ये उठाए हुए लिफ्ट किए हुए है ना, तो ये नहीं मारेगा, ये हम लोग किए हुए हैं एकदम नहीं किक करेगा, अगर ये उठा रहेगा तो ये किक नहीं मारेगा, ये देख रहे हो ये कर रहे हैं एग्जामिनेशन, किक नहीं मारेगा, एक भी लेग उठा लिए कुछ नहीं होगा, आइदर दिस और आइदर दिस, पीछे वाला तो उठा नहीं सकते क्योंकि जाओगे तो किक मारेगा, लेकिन जब ये उठ गया इट इज अंडर कंट्रोल, और लंबे समय के लिए कंट्रोल करना है तो पुट दिस सच टाइप ऑफ होबल्स हियर, तो लंबे समय तक ये कंट्रोल में रहे, क्योंकि ऐसे बांध दिए तो ये होगा नहीं, और लंबे समय तक एग्जामिनेशन आप कर सकते हैं, क्योंकि हॉर्स जो है तीन टांग पे रह सकता है, तो इसको उठाए इसके बाद एग्जामिनेशन। तो ये कुछ साइट है, इस पे भी आप वीडियो देख सकते हैं, बहुत सारा वीडियोज हैं रिस्ट्रेनिंग से रिलेटेड, अदर भी वेटनरी से संबंधित साइट्स। और बताओ ऐसा चल रहा है, आप लोग सब यहाँ तो हॉस्टल में नहीं होंगे, कुछ बच्चे हॉस्टल हैं, कुछ अधिकतर घर हैं, अधिकतर घर में हैं, तो कब कॉलेज खुलने की संभावना है आप लोग का, आने का अलाउ? अभी मीटिंग चल रही है सर, वो अब
न्यू जाएगा तो अपना उम्मीद है कि लगता है खुल जाएगा, है ना? हाँ, खुल भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, आप लोग ठीक है ना सर? हाँ हम लोग सही हैं। हम लोग वैक्सीन ले लिए हैं। आप लोग वैक्सीन लिए कि नहीं? एक डोज ले चुके हैं। एक डोज ले लिए ना? कौन सा लिए थे? लिए हैं कोविशील्ड सर। कोविशील्ड? हाँ कोविशील्ड है। कोविशील्ड का रिपोर्ट थोड़ा सा ले लिए, ठीक नहीं सरकार को चला ही रहा, लेकिन बहुत ज़रा कुछ साइड इफेक्ट इसका आ रहा है। ब्लड क्लॉटिंग का भी आ रहा है, कुछ एलर्जी भी आ रहा है, इस तरह से कुछ आ रहा है। कोविशील्ड नहीं गो सबको दिया जा रहा है, 18 ईयर्स वाले सबको कोविशील्ड। हम भी तो लिए हैं, कोवैक्सीन लिए हैं, है ना? चलो ठीक है, आज का क्लास तो इतना ही। अगर कोई क्वेश्चन नहीं है तो फिर डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक के साथ फिर दूसरे बार क्लास लेंगे। और इस तरह से जो है ना, जैसे रिकॉर्डिंग ऑफ टेम्परेचर्स कैसे करते हैं, कहाँ से लेते हैं, अगले क्लास में इसी पर क्लास लेते हैं। स्टेथोस्कोपी, रेस्पिरेशन कैसे देखते हैं, रेस्पिरेशन कैसे देखते हैं, सीधे पुट योर हैंड ओवर द नोज, तो नोज लोगे तो गिनती करोगे 1 मिनट में कितना बार सांस आ रहा है, कितना बार सांस जा रहा है। मान लिया जाए हम उसका पल्स रेट लेना चाहते हैं तो कहाँ से लेते हैं कैटल में पल्स रेट? ऑक्सीजन आर्टरीज, ऑक्सीजन आर्टरीज टेल के, मैंडिबल के नीचे से क्या लेते हैं? मैंडिबल जो होता है इसमें लेते हैं, मैंडिबल से भी तो लेते हैं, वो तो लोअर हॉर्स में लिया जाता है, हॉर्स में लेते हैं, राइट राइट। तो इस तरह से लेते हैं, तो यही सारी चीजें हैं। क्वेश्चन इसी प्रकार एक एग्जाम दिए हैं ना आप लोग? एक भी एग्जाम नहीं सर, अभी नहीं लिखवा एक भी एग्जाम? नो सर। तो हो सकता आपके सीनियर का एग्जाम हुआ होगा, क्या हुआ था इस तरह से। तो इसी तब का है। और अकॉर्डिंग टेम्परेचर हर स्पीसीज का, जैसे मान लिया जाए सब एनिमल का, जैसे गोट का है, गोट का टेम्परेचर रट लीजिए, याद रखिए। रैबिट का टेम्परेचर है, मान लिया जाए हॉर्स का टेम्परेचर कितना होता है, कैट का टेम्परेचर कितना होता है, ये सब जानिए। ये सब टिप ऑफ द टंग रहेगा तो आगे का जो है DCP2 में आपको दिक्कत नहीं है। सबका नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर रख लीजिए। वैक्सीनेशन, कौन कौन से वैक्सीनेशन, बूस्टर डोज देते हैं, प्राइमरी डोज देन बूस्टर डोज, क्या इम्यूनिटी है, कौन कौन से वैक्सीन, डिवॉर्मिंग शेड्यूल्स, ये सब पता होना चाहिए, ठीक है? तो सर टेम्परेचर जो है वेजाइना में भी इंसर्ट कर सकते हैं सर थर्मोमीटर? तो वेजाइना में तो नहीं, जैसे कैटल के केस में वेजाइना में किसी में नहीं देने के लिए, ऐसे तो टेम्परेचर ले लेगा लेकिन वो वेजाइनल टेम्परेचर कहलाएगा। लेकिन आप उसको डालना है, जैसे डॉग है तो डॉग में टेम्परेचर तो हम लोग एनएस में लेते हैं, उसी प्रकार कैटल में भी टेम्परेचर एनएस में ही लेते हैं। वैसे तो माउथ में भी लोग ह्यूमन वगैरह माउथ में रख लेते हैं, लेते हैं, लेकिन देयर इज चांस ऑफ ब्रेकिंग ऑफ दी जो है उसमें ब्रेक टूट सकता है दांत। तो वैसे वेजाइना का टेम्परेचर और बॉडी टेम्परेचर दोनों डिफरेंट टेम्परेचर है ना। वेजाइना का टेम्परेचर वेरी करते रहता है, लेकिन जो एनएस का टेम्परेचर है, रेक्टम का है, उसका टेम्परेचर तो फिक्स है। बॉडी टेम्परेचर अगर नॉर्मल है तो ठीक है, नॉर्मल रहेगा। अगर कोई फीवर पायरेक्सिया आ गया तो दैट मे इंक्रीज। बट वेजाइना केस में कई मरती है, जैसे वेजाइना टेम्परेचर आप लिए, डॉग है, मेल फीमेल डॉग है, पार्चुरेशन के कगार पे है, तो उसका टेम्परेचर 1 डिग्री घट सकता है ना ड्यूरिंग पार्चुरेशन, तो वेरी करेगा। इसलिए हम लोग वेजाइनल टेम्परेचर को इम्पोर्टेंस नहीं देते हैं, जब भी लेना है तो रेक्टल टेम्परेचर कहा गया है, ठीक है? सर बॉडी टेम्परेचर का कोई संबंध नहीं है ना बीपी से? अगर बोलता है कि बॉडी टेम्परेचर इंक्रीज कर गया तो ऐसा तो नहीं कि बीपी भी इंक्रीज कर जाएगा? बीपी ब्लड प्रेशर जी जी, बॉडी टेम्परेचर का बीपी से तो कोई रिलेशन नहीं है। बीपी तो इंक्रीज करेगा, मान लिया जाए बीपी, मान लिया कोई और उसके साथ कोई ज्यादा सीवियर डिजीज होगा तो बीपी हार्ट पे भी इफेक्ट करेगा। मान लिया जाए सीवियर डायरिया है तो वॉल्यूम का हाइपोवॉल्यूमिया होगा, हाइपोवॉल्यूमिया हो गया तो हार्ट को वॉल्यूम नहीं मिलेगा पंप करने के लिए, तो हार्ट सीज करेगा या बीट करेगा ज्यादा तेजी से, आप समझे ना, हार्ट रेट इफेक्ट होगा।
कोई इसी प्रकार का कोई विशेष होगा तो होगा ही, उसमें पूरा ऑर्गन सिस्टमेटिक इन्वॉल्वमेंट होगा, इन्फेक्शन हो गया, सिस्टमिक इन्फेक्शन हो जाता है, या इस तरह का कोई प्रॉब्लम होगा तो वैसे ये डायरेक्ट रिलेशन नहीं है कि टेम्परेचर बढ़ गया तो बीपी भी बढ़ जाएगा, ब्लड प्रेशर ऐसा नहीं है। लेकिन जब सीवियरिटी बढ़ेगा, डीजी ज्यादा सीवियर होगा तो ये सब कॉम्प्लिकेशन है ना, एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम मिला हुआ था, इफेक्ट तो होगा। सर वो एक बार बताए थे हार्ट रेट और पल्स रेट के। हाँ, फीवर में क्या होगा, जब फीवर बढ़ेगा तो उसका जो है आपका थोड़ा जो शरीर है उसका सीवियरिंग होगा, स्टार्ट सीवियरिंग जो है, थरी थरथराना, क्योंकि कोल्डनेस लगता है ना फीवर बने हुए, थोड़ा सा बाहर से भी हम देख सकते हैं एनिमल, अगर मान लिया हाई टेम्परेचर है तो एनिमल विल बी हैव अ वेरी इरेक्टेड, वेरी डिफरेंट टाइप ऑफ बिहेवियर ऑफ एनिमल। अगर फीवर रहेगा तो मान लिया जाए गाय में फीवर है तो लेमनेस उसमें आएगा, है ना, थोड़ा कुछ उसमें अल्टरेशन आएगा, कान झुकाए रखेगी, है ना, कान जो है ईयर जो है, ईयर उसका जो है ड्रॉप हो जाएगा, ईयर जो है खराने रहेगा, वो गिर जाएगा, जो पिन्ना है जो ईयर एक्सटर्ना है वो गिर जाएगा, जैसे भैंस गाय में फीवर आने। सर पल्स रेट और हार्ट रेट के विषय में बताइए सर। पल्स रेट्स और हार्ट रेट्स दोनों तो इक्वल है, एक ही चीज है, पल्स रेट और हार्ट रेट। कैसे सर हार्ट रेट? हार्ट रेट वही तो पल्स आता है, वही तो पल्स में जाता है। हार्ट रेट क्या, पल्स रेट क्या? हार्ट रेट पल्स रेट तो हो गया सिस्टोलिक प्रेशर माइनस डायस्टोलिक। हाँ, जैसे मान लिया ब्लड प्रेशर है सिस्टोलिक हो गया, ऊपर वाला जो है पंप किया, वही तो पल्स है ना, पल्स आता जाता है, हाथ में देखते हैं पल्स को, पल्स क्या है, हार्ट बीट ही तो है। हार्ट रेट, हार्ट रेट का मतलब क्या हुआ, हार्ट बीट। थैंक यू सर, सर क्लास है अभी, थैंक यू। क्या कोई दिक्कत है क्या सर? नो सर, गार्गी मैम का भी क्लास है। किसका क्लास है? गार्गी मैम। अच्छा ठीक है, अटेंडेंस भेज देना, ठीक है। यस सर, थैंक यू सर, थैंक यू सर, ओके।